एजेंसी से ऑलरेडी से, ठीक है। यहाँ पे हमने सनफेक्ट से पहले एक मशीन ली थी, उसका हमें जो है रिस्पॉन्स बहुत अच्छा मिला और सेल सर्विस वगैरह हाई लिहाज से हम बहुत बेहतर है। तो इसलिए हमने जब दूसरी मशीन हमें और भी ऑप्शन थी, लेकिन हम सनफेक्ट पे ही गए क्योंकि हमें ऑन टाइम सर्विस, ऑन टाइम सपोर्ट, हर चीज़ जो है टाइम पे मिली है। तो आखिर भाई से हमने मशीन परचेज की और नियाज भाई ने इंस्टॉलेशन वगैरह हर चीज़ ना जब जरूरत पड़ी इन्होंने साथ दिया, रात को 3 बजे के साथ दिया। तो इस लिहाज से ना हम सनफेक्ट ही रिकमेंड करते हैं सबको, आपको ये सबसे बेस्ट मशीन है। बाकी लोकल ब्रांड को फ़ायदा नहीं है।